Hi guys, the NABARD examination is around the corner and today I'm going to analyze the entire NABARD 2021 phase 2. Ye hum analyze karenge. Isme I will be talking about both the areas. I will be talking about ESI questions and I will be talking about ARD questions. Now, what is so special about this session and why is it different than others and why is it more important than others? It's very simple. The analysis that I'm going to provide here is something that we have never done before. So it's completely new, it's completely different, and it's focused upon doing something that students normally do. So this is something that I have done on students' behalf. So jo analysis aap karte ho apne dimag mein when you're going through the past year papers, we are going to do that through this session so that you understand how exactly should you be analyzing. Because normally क्या होता है, हर स्टूडेंट का एनालिसिस प्रोसेस इज डिफरेंट और हैज बीन डिफरेंट टिल नाउ. आई वॉन्ट टू स्टैंडर्डाइज दैट प्रोसेस, आई वॉन्ट टू मेक इट मोर ऑर्गेनाइज सो दैट यू आर एबल टू यूज योर पास्ट ईयर पेपर्स बेटर. ओके, सो देर आर टू थ्री थिंग्स दैट हैव बीन डन इन दिस. द फर्स्ट थिंग दैट हैज बीन डन इज ऑल द क्वेश्चंस हैव बीन कंप्लीटेड. नॉर्मली क्या होता है, बिकॉज द एग्जामिनेशन इज सच दे डोंट प्रोवाइड यू पास्ट ईयर पेपर्स, इसके लिए हमारे पास कंप्लीट क्वेश्चन नहीं होता. सो आई हैव कंप्लीटेड द questions on my behalf using the internet, using my knowledge and using the memory based questions that we received. After that, a detailed analysis of all the 30 questions has been done, followed by trend analysis. Sabse pehle trend analysis dekhenge. I want to have a look at that first for you, and then we'll go through all the questions one by one. So it's going to be a longer session comparatively, but it's certainly going to be more fruitful. तो सबसे पहले ट्रेंड एनालिसिस देख लेते हैं एंड देन वी विल गो एंड हैव अ लुक एट ऑल द क्वेश्चंस वन बाय वन. इंस्टेड ऑफ 30 क्वेश्चंस वी कुड फाइंड 28. दो क्वेश्चंस हमें नहीं मिले, बट आई थिंक 28 इज एज गुड एज 30. सो इफ यू आर डूइंग द एनालिसिस प्रॉपरली ऑफ ऑल द 28 क्वेश्चंस, आई थिंक इट्स मोर देन इनफ. ओके, ट्रेंड एनालिसिस में वी जस्ट हैव अ वेरी सिंपल एनालिसिस अंडरस्टैंडिंग द ब्रेकअप ऑफ ESI एंड ARD इन फेज टू ऑब्जेक्टिव. दिस इज गोइंग टू बी फोकस्ड अपॉन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस ओनली. तो यहाँ पे आपको क्या देखेगा व्हेन वी एनालाइज द एंटायर पेपर, इन वन मार्कर्स जिसमें 10 क्वेश्चंस आए थे एंड टू मार्कर्स जिसमें वी हैव 18 क्वेश्चंस आउट ऑफ 20 क्वेश्चंस, टोटल 50 मार्क्स का बनता है. इफ यू लुक एट वन मार्कर्स देन ARD हैड 3 क्वेश्चंस एंड ESI हैड 7 क्वेश्चंस. 70% ESI का था, 7 नंबर का 3%, 30% 3 questions from ARD. If we look at, थोड़ा नीचे आते हैं, if we look at two markers, ESI again had 61% questions. 18 की जगह 20 ले लेते हैं, 20 का 60% कितना हुआ, 12. So about 12 questions were from ESI, that means 24 marks, and ARD में around 40%, that means around 8 questions were from ARD. तो यहां से हमें क्या पता लगता है कि 8 × 16 नंबर यहां और 3 नंबर यहां, तो 16 × 3 = 19 नंबर आउट ऑफ 50, 19 मार्क्स, इसको 20 ले लेते हैं, 20 मार्क्स वर फ्रॉम ARD एंड द रिमेनिंग 30 मार्क्स वर्स फ्रॉम ESI. तो ये हमारा ब्रेकअप था. दैट मीन्स ESI इज सर्टनली मोर इंपॉर्टेंट देन ARD, बट इतना ज्यादा गैप भी नहीं है दैट यू इग्नोर ARD ऑल टुगेदर. दिस गिव्स अस अ विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी. इफ यू आर अ लिटिल वीकर इन ARD, then also we can sail through if we are very strong or we can be very strong in ESI. That's the analysis that we make from this kind of trend. Let's now start with analysis of all the questions one by one, because isse aapko actual mein pata lagega ki kis tarah ke questions aate hain, kahan se questions puche jate hain, and how do you approach the questions as well. Wo sara analysis aapko yahi milna shuru ho jayega. First question pe aate hain. There is a paragraph which talks about Swachh Bharat Mission and Amrut. Do schemes ke baare mein baat karta hai. It provides some information. Now, what you do is whenever you read through a question, it's important ki aap pehle uska question padho, then you come back to the instructions. I matlab instructions, Q matlab question. Okay. Why am I saying this is simple? Because in a lot of questions, the instructions that have been provided to you are useful. At the same time, there are questions where the instructions are meant to waste your time. They are not that useful. Your objective here is to not waste time. Isliye sabse pehle, you look at the question first,
try and understand whether you will be needing that instruction box or not. If not, you try and answer it on your own. अगर नहीं आंसर हो रहा है या फिर लगता है कि वो इंस्ट्रक्शन बॉक्स विल बी यूजफुल, यू गो बैक टू दैट इंस्ट्रक्शन. ओके, इफ यू लुक एट दिस क्वेश्चन, इट्स कंप्लीटली फैक्चुअल क्वेश्चन बिकॉज इट्स अ वन मार्कर्स, मेजॉरिटी वन मार्कर्स में आपको यही दिखेगा, मेजॉरिटी क्वेश्चंस आर फैक्चुअल इन नेचर. द क्वेश्चन सेज हाउ मच अमाउंट, आई होप यू कैन सी इट, हैज बीन एलोकेटेड अंडर स्वच्छ भारत मिशन अर्बन 2.0. सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड फैक्चुअल क्वेश्चन है, द आंसर इज 1.41 लाख करोड़. But the analysis does not end here. ये तो हमने एक basic analysis कर लिया. The analysis goes beyond it. मैंने analysis में आपके लिए क्या लिखा है, let's read through that. To answer this, the answer to this question is 1.41 lakh crore. If we categorize this question, it comes directly under factual type of questions, जो मैंने अभी आपको बताया. तो ये हमें एक चीज basic पता लग गई, where the objective is to check your memory. अब examiner, you might be asking yourself, या फिर आप टेलीग्राम पे बात कर रहे हो, यू माइट बी ट्राइंग टू अंडरस्टैंड, भाई एग्जामिनर ऐसे क्वेश्चंस क्यों पूछ रहा है, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट, क्यों हमारे फैक्ट्स चेक कर रहा है. बिकॉज इन एनी केस चेकिंग आर फैक्चुअल नॉलेज इज नॉट कॉन्ट्रीब्यूटिंग इन एनी वे ऑल टुगेदर टू हाउ वी वुड बी एज एन ऑफिसर. बट एग्जामिनर का ऑब्जेक्टिव खाली आपके फैक्ट्स चेक करना नहीं है, हिज ऑब्जेक्टिव इज टू अंडरस्टैंड वेदर यू कैन मेमोराइज दीज इंपॉर्टेंट थिंग्स और नॉट. बिकॉज IQ के साथ साथ मेमोरी भी अटैच्ड होती है, दैट इज ऑल्सो वन वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग एंड एनालाइजिंग वेयर डू यू स्टैंड इन टर्म्स ऑफ IQ. वी टेंड टू अंडर रेट सर्च क्वेश्चन, हम लोग नॉर्मली शेम करते हैं ऐसे क्वेश्चन को कि दिस क्वेश्चन इज नॉट गुड, फैक्चुअल क्वेश्चन है, क्यों ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं. बट वी विल स्टॉप अंडर रेटिंग एंड स्टॉप अंडरमाइनिंग दीज क्वेश्चन वंस वी अंडरस्टैंड इसकी इंपॉर्टेंस क्या है फॉर द एग्जामिनर. बट फॉर द एग्जामिनर, जजिंग योर मेमोरी एंड रिटेंशन, ये दो चीजें हैं, forms an important part of overall analysis of students' capability to be a good officer. ये एक बहुत important part हो जाता है to understand how good or bad an officer can you be. Of course, there is no single method of understanding if you're going to be a good officer or not. There are a multitude of aspects that they're combining together. And this is one such aspect. इसलिए हम इसको ignore नहीं कर सकते, ना ही आपको भी करना चाहिए. Okay. The paragraph provided above, the question is not always useful. ये second analysis हमें मिला, first analysis हमें मिला the importance of facts, the importance of retention and memory for the examiner, because of which he is asking you factual questions. Second analysis, the paragraph provided above is not always useful. There are two purposes or objectives of providing the above paragraph. हमेशा examiner, जो मैंने बताया था when we started, there are two objectives of providing the paragraph. Firstly, the examiner wants you to waste your time. वो देखना चाहता है how smart you are in time management. आपने question पढ़ा, आपने देखा instruction is not useful. You immediately understood there might be more questions like this below. ऐसे questions आएंगे जहाँ पे instruction से मेरा time waste होगा. Let me not get into the trap. He's trying to understand because it's a recurring phenomena. तो मैं आपको बता रहा हूँ, आप first time exam दे रहे होगे, then you have to probably understand, learn, prepare about it on your own. But this is one of the purposes. Secondly, the examiner wants to provide you hints through such paragraphs and see if you can catch them or not. Khali hint dene tak ruk nahi jata hai wo. He also wants to see whether you can catch those hints or not. Agar aap un hints ke baad bhi, if you're not able to answer it correctly, that means something is wrong with your brain. Something is not correct. You've not probably prepared yourself well enough for the examination. Okay. And these are things that you can prepare. Aisa nahi hai, you're born with these qualities or you're not born with these qualities. There's nothing like that. These are small qualities that you can easily prepare. Okay. In short, it's a simple expected question that a NABARD student is expected to know. The fact is not even unimportant. Ab yahan pe bahut sare questions hote hain where the facts are unimportant. But in this question, the fact is not unimportant. Matlab, fact important bhi hai. So it's an icing on the cake. You cannot underrate or undermine or shame the question here. Second pe aate hain. Let's come to the second instruction. Again, Mudra Yojana pe ek paragraph diya hua hai. Before going through the paragraph, I would want ki hum pehle question padh lein. Under Mudra scheme, what is the maximum loan that can be offered to a borrower? Again, a factual question. Ye padh loge to bhi kuch naya nahi milega. If you don't know the answer, you can probably go through it and try and answer it. Okay, थोड़ा सा perspective मिल जाएगा because this
पैराग्राफ टॉक्स अबाउट द सेम थिंग द सेम फैक्ट्स. लेट्स अज्यूम कि आपको ये आंसर आता है. द आंसर टू दिस क्वेश्चन इज 10 लाख रुपीज. अगेन लेट्स ट्राई एंड एनालाइज व्हाट डू वी लर्न फ्रॉम दिस क्वेश्चन. दिस क्वेश्चन इज सिमिलर टू द फर्स्ट क्वेश्चन पोस्टेड अबव. द ऑब्जेक्टिव ऑफ द एग्जामिनर रिमेन्स द सेम. नंबर वन, चेक मेमोरी ऑफ द स्टूडेंट and provide a paragraph that is not useful to answer or in answering the question. दोनों ही चीजें वो आपकी चेक कर रहा है. The examiner is playing a simple game and the student has to understand the intention of the examiner to be able to appreciate the question asked. बहुत सिंपल सा गेम खेल रहा है, बहुत बेसिक क्वालिटीज चेक कर रहा है. If you understand what exactly is he looking for, it's easier for us as students to answer the question. I hope समझ आ रहा है, interesting हो रहा है. For serious aspirants, for people who are looking to clear the examination, this is certainly going to be useful. Third instruction पे आते हैं, third question देखते हैं. Rather than going through the instruction, campus के बारे में कुछ बात हो रही है, let's go through the question. Which among the following ministries are headed by Shri Piyush Goyal? Again, factual question पूछ लिया आपसे, ठीक है ना? आप बोलोगे यार क्या क्यों important है, these ministries keep changing. The heads, the ministers keep changing. Political thing है, हमारे लिए important नहीं है. But he's checking these things only. Memory, retention, plus whether you are getting into the trap of instructions or not. Ministry of Commerce, Ministry of Consumer, Ministry of Textile, Railways, Labour and Employment. Answer option B है, 1, 2 and 3. मतलब Commerce, Consumer and Textile. ठीक है ना? एक बार analysis देख लेते हैं. Ministry of Commerce, Ministry of Consumer, Ministry of Textile are headed. It's again a one marker. One trend that we see here clearly is that one markers are very factual in question. Now, what might be the reason behind this? Let's decode the mind of the examiner behind such factual questions. Surprisingly, हम लोग सोचते क्या हैं? अब हम वापस से examiner के दिमाग में घुसने की कोशिश कर रहे हैं. Let's try and understand why is he asking such questions. दो तीन reasons हम already देख चुके हैं. We've understood that. I hope you've written them down. We often think that factual questions are of low quality. हम लोग ये सोचते हैं. This is what we think, right? हम लोग का ये assumption होता है, factual question है, examiner भी low quality, exam भी low quality का है, questions भी low quality के हैं. That is why I could not clear. Question analytical होता तो मैं answer कर लेता. भाई UPSC की तैयारी करो फिर. Number one. Number two, UPSC में भी factual questions आते हैं. It's just a misconception that we have that UPSC has only analytical questions. Out of 800 questions जितने भी आते हैं prelims में, उसमें से अराउंड 10% 20% ऑफ एक्चुअल क्वेश्चंस वो दिखते नहीं है क्योंकि इस तरह से फ्रेम किए जाते हैं. कमिंग बैक, दे डोंट गेट द इंपॉर्टेंस दे डिजर्व बट द एग्जामिनर वांट्स टू क्रिएट अ डिफरेंशिएशन बिटवीन वन मार्कर्स एंड टू मार्कर्स. अब ये एक और चीज हमने आइडेंटिफाई करी, व्हाट इज गोइंग ऑन इन द माइंड ऑफ द एग्जामिनर. ही वांट्स टू क्रिएट अ डिफरेंशिएशन बिकॉज यूपीएससी में सारे टू मार्कर्स होते हैं. ही वांट्स टू क्रिएट अ डिफरेंशिएशन बिटवीन दीज टू मार्कर्स, these two different kind of questions. दो markers में ज्यादा analytical वो देता है, difficulty level he increases it. अगर वो one marker भी analytical बना देगा, then the student might be like, यार number एक number का question था, rather than asking a simple question, you're asking such difficult questions, they've gone crazy. तो examiner को एक difference create करना जरूरी है कि ये one marker है, that's why it's easier, it's factual, straightforward. These are two markers, more conceptual, more analytical. Okay. The examiner feels that one markers ought to be simpler and straightforward. Or, बहुत simple facts पूछे हैं, nothing out of the world. And two markers ought to be more difficult, analytical and time consuming. Therefore, the examiner asks straight factual questions. The student must utilize this approach of the examiner by creating his or her own cheat sheet for facts only. अगर मेरी cheat sheet की video नहीं देखी है, नेहा मैम ने ही बनाई थी, मैंने ही बनाई हुई है, प्लीज गो एंड वॉच इट ऑन यूट्यूब. फिर से गूगल कर सकते हो, यूट्यूब पे जाके यूट्यूब कर सकते हो, चीट शीट बाय अनुज चिंतल, ठीक है ना? वहां पे आपको दो तीन वीडियो चीट शीट की मिलेंगी. ट्राई एंड अंडरस्टैंड हाउ इट वर्क्स. यू कैन गो ऑन यूट्यूब एंड सर्च फॉर माई वीडियोज ऑन चीट शीट. आई हैव क्लियरली एक्सप्लेन्ड हाउ टू क्रिएट द राइट चीट शीट फॉर योरसेल्फ. ऑब्जेक्टिव क्या है? फैक्ट्स आपके लिए डिफिकल्ट ना हो, फैक्ट्स बिकम ईजियर फॉर यू. आपको समझ आने लगे कि फैक्ट्स को कैसे टैकल करना है. Okay, so this is a new learning that we have got based upon what the examiner expects from you and what are the reasons behind asking such questions. Teen char cheez hame ab tak mil chuki hai. Cheat sheet is something new that we've learned. Now you have, this is your homework ki aap cheat sheet samjho kis tarah se banani hai and you start creating it.
Fourth question, no instructions given. Recently, India's new national education policy set to replace 10+2 system with a new dash system. Again, a purely factual question. कोई ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है आपकी. अगर आपने इफ यू गॉन थ्रू दी न्यू एजुकेशन पॉलिसी, इट्स गोइंग टू बी अ केक वॉक फॉर यू. द आंसर इज ऑप्शन नंबर ई. बट दिस इज नॉट वेयर द एनालिसिस एंड्स, दिस इज वेयर द एनालिसिस स्टार्ट्स. यहाँ पे एग्जैक्टली लिखा क्या देखते हैं. द फैक्चुअल क्वेश्चंस आस्क्ड टिल नाउ आर ऑल इम्पॉर्टेंट वंस. वी ऑफन टेंड टू ब्लेम द एग्जामिनर फॉर आस्किंग सो कॉल्ड अनइम्पॉर्टेंट फैक्चुअल क्वेश्चंस. द प्रॉब्लम विद द अबव कंक्लूजन इज इट इज बेस्ड ऑन आउटलायर्स. अब आउटलायर का क्या मतलब होता है? आपसे 10 क्वेश्चन पूछे गए फैक्ट्स वाले, वन मार्कर्स, आउट ऑफ दैट वन इज एन आउटलायर. मतलब एक अनइम्पॉर्टेंट, अनएक्सपेक्टेड, रैंडम सा क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया. बट देन यू गो बैक टू टेलीग्राम, यू गो बैक टू यूट्यूब एंड एवरीबडी इज टॉकिंग अबाउट दैट वन आउटलायर. नोबडी इज टॉकिंग अबाउट द रिमेनिंग 9 क्वेश्चंस. ठीक है ना? 10 में से 9 क्वेश्चन ऐसे थे जो कि आपको आने चाहिए थे. And if you had done them correctly, you would have cleared the examination or you will clear the examination. अगर आपको ये 9 आते हैं तो. अगर आपको ये एक नहीं भी आता है, even then, nothing is going to hurt you. You are still going to clear the examination. But if you prepare according to this one question in the future examination, जो कि बहुत बार students के साथ होता है. अभी हम NABARD में भी देखेंगे 10 question में से कैसे outliers थे या कितने outliers थे. हम लोग क्या करते हैं, अपनी पूरी प्रिपरेशन को फ्लिप कर देते हैं. वी ट्राई एंड फोकस सो मच ऑन दिस वन क्वेश्चन एंड क्वेश्चन सिमिलर टू दिस वन क्वेश्चन. वी ट्राई एंड फोकस सो मच ऑन डीमोटिवेटिंग आवरसेल्व्स कि भाई इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, मैं तो एग्जाम नहीं दे रहा, या फिर मेरा तो एग्जाम हुआ नहीं क्लियर बिकॉज दीज काइंड ऑफ क्वेश्चन वर आस्क्ड. भाई देयर वाज ओनली वन क्वेश्चन आउट ऑफ 10 क्वेश्चन विच वॉज डीमोटिवेटिंग, विच वॉज नॉट एक्सपेक्टेड, विच वॉज डिफिकल्ट, which was a bad quality question, but 9 questions were on expected lines. आपको वो आने चाहिए थे if you were a serious aspirant. हम लोग क्या करते हैं, outliers पे focus बहुत ज़्यादा कर देते हैं. We focus too much on this. This is called as tunnel vision. We are so focused on this, we have tunneled our vision so much on this that we completely ignore these 9 questions. But exam इससे नहीं निकलना, exam ये 9 questions से ही निकलना है. This is a new learning that we are getting from this question. क्योंकि हमने 4 question देख लिए, चारों question expected lines पे थे. Simple facts, straightforward facts, not even difficult facts. Okay? There is a common problem all of us humans face. It is called as halo effect. आपने सुना होगा, Google कर लेना, समझ आ जाएगा. There is a tendency to overestimate some questions and conclude based on these questions only. It happens every year. RBI में भी, NABARD में भी, SEBI में भी happens every year. Students often tend to think and conclude that all factual questions are unimportant and stupid. This is the word that we normally give to these kind of questions, stupid. Well, as you can see above, it's not always so. This doesn't mean that all factual questions are important and require you to learn them all. There are some stupid facts being asked every year. But aapko ignore karna padega. Why? Because the number is not big enough that you give any importance to them. The number is not big enough to determine your selection. Importance की बात तो छोड़ो, आपका selection भी वहां से determine नहीं हो रहा है. आपका selection किस चीज से determine हो रहा है? The important facts, the expected facts, the facts that you should remember and memorize. और cheat sheet से आप वो कर सकते हो. I hope it's clear. एक और learning हमें हर question में एक ना एक नई learning देखने को मिल रही है. Now this is the way that analysis should be done by you also. बट क्योंकि स्टूडेंट्स नहीं कर पाते एंड इट्स नॉट योर फॉल्ट बिकॉज यू डोंट नो दिस काइंड ऑफ एनालिसिस, आई थॉट लेट अस डू इट. तो हम NABARD, SEBI, RBI तीनों में इस तरह का एनालिसिस क्रिएट कर रहे हैं. ठीक है ना? वी स्टार्टेड विद NABARD बिकॉज इट इज राउंड द कॉर्नर, द एग्जाम इज गोइंग टू हैपन वेरी सून. तो 2020-21-22 मतलब 22 को भी होगा, 20-21 का सबसे पहले 21 और 20 का उठाएंगे. 2021 फेज 2, देन फेज 1, देन 2022 फेज 2 एंड फेज 1, एंड वी विल ट्राई एंड एनालाइज इट in this way. Okay, fifth question, there is a paragraph on MG Narega, let's not go through it. Sabse pehle question dekhenge what we do every time. Under the MG Narega, the duty of program officer is to ensure that anyone who applied for work gets employment. Maximum time kya hai within which the program officer has to provide employment. Unimportant lag raha hai dekhne mein. I also thought the same because I don't cover government schemes.
एंड सो आई वेंट टू मनीष सर विद दिस क्वेश्चन. आई आस्क्ड हिम भाई ये अनइम्पॉर्टेंट है कि इम्पॉर्टेंट है. उन्होंने बोला सर ये बहुत इंपॉर्टेंट है. क्यों? क्योंकि नंबर वन ये सारे PIB में जब भी वेन एवर देर इज अ PIB रिलीज समथिंग लाइक दिस इज ऑलवेज मैंशनड दिया जाता है. इसीलिए हमें भी लगता है कि ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है. सेकेंडली क्योंकि गवर्नमेंट स्कीम्स के जो डॉक्यूमेंट दिए हुए हैं हमने फॉर RBI से भी RBI नबार्ड स्टूडेंट्स वहाँ पर दिस इज ऑलरेडी बीन डिस्कस्ड तो इसका आंसर भी वहाँ पर डिस्कस्ड है. दिस मीन्स इफ वी आर प्रोवाइडिंग समथिंग लाइक दिस टू यू एंड बिलीव मी स्पेसिफिक डायरेक्शंस हैं हम लोगों को सबको इंक्लूडिंग मी दैट वी डोंट हैव टू कवर अनइम्पॉर्टेंट थिंग्स. क्यों? क्योंकि एज अ टीचर इट्स वेरी सिंपल टू प्रोवाइड यू एवरीथिंग दैट यू हैव टू स्टडी बट एज अ स्टूडेंट इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड एज अ स्टूडेंट इट्स वेरी डिफिकल्ट टू रिमेंबर एवरीथिंग. तो हमें फिल्टर आउट करना पड़ता है कि यार ये पूछने के चांसेस ज़्यादा हैं, ये पूछने के चांसेस बहुत कम हैं. आए अभी तो 10 में से एक क्वेश्चन आएगा. लेट्स नॉट फोकस ऑन दिस, लेट्स फोकस ऑन दिस बिगर यू नो बास्केट ऑफ 9 क्वेश्चंस. और ये उन 9 क्वेश्चंस में आता है. अ फैक्चुअल क्वेश्चन अगेन, दीज फैक्ट्स आर नॉट अवेलेबल ऑन रैंडम वेबसाइट्स ऑन द इंटरनेट नॉर आर यू एक्सपेक्टेड टू फाइंड ऑल दीज फैक्ट्स एट वन प्लेस. एन इन डेप्थ एनालिसिस ऑफ एवरी स्कीम टू फाइंड रेलेवेंट फैक्ट्स कैन ओनली एंश्योर. अब ये रेलेवेंट है क्योंकि ये PIB में बार बार आता है. ठीक है ना, आगे चलते हैं. आई होप इट्स क्लियर. जो फैक्ट्स आपको लर्निंग क्या है, जो फैक्ट्स आपको इररेलेवेंट लग रहे हैं, थोड़ा सा एनालिसिस करोगे लगना लगेगा कि वो एक्चुअल में रेलेवेंट नहीं है. मुझे लग रहा था बिकॉज आई डिड नॉट नो इट्स एक्चुअली रेलेवेंट. ठीक है, नीचे आते हैं. एज पर रिसेंटली रिलीज इंडिया एजुकेशन सेक्टर इन इंडिया इंडस्ट्री रिपोर्ट इंडिया ऑनलाइन एजुकेशन इज फोकास्टेड टू रीच 11.6 बिलियन बाय विच ईयर. एक और फैक्चुअल क्वेश्चन. वन मार्कर्स में सारे फैक्चुअल क्वेश्चन मिल रहे हैं. अब ये वाला फैक्चुअल क्वेश्चन है जो हेलो इफेक्ट क्रिएट करता है. ओके, दिस अगेन अ फैक्चुअल क्वेश्चन एंड वेरी अनएक्सपेक्टेड वन एट दैट. इट्स डिफिकल्ट टू कवर दीज काइंड ऑफ फैक्ट्स बिकॉज सच रिपोर्ट्स आर ऑफन रिलीज बाय मल्टीपल प्राइवेट इंस्टीट्यूशन रेगुलरली. यू कैन आंसर सच फैक्चुअल क्वेश्चन ओनली इफ यू आर रेगुलरली रेगुलर विद करेंट अफेयर्स. हो सकता है तब भी आपको लगे कि यार ये तो मैंने पढ़ा नहीं था. डू नॉट वरी, एक या मैक्सिमम दो ऐसे क्वेश्चन आएंगे बट वी हैव टू अंडरस्टैंड कि पहले तो आइडेंटिफाई करें कि कौन से हैं वो क्वेश्चन और फिर समझे कितने हैं एंड देन यू सी वेदर इट मेक्स सेंस टू गो आफ्टर सच क्वेश्चन और नॉट. नंबर गेम है. 10 में से अगर 9 क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, एक अनएक्सपेक्टेड है, रैंडम है, तो मेक सेंस टू लीव दैट वन क्वेश्चन. ओके, मेजॉरिटी स्टूडेंट्स डोंट रिमेंबर. यू डोंट हैव टू ट्राई एंड आंसर वट एवरी वन एल्स कैन ऑल्सो नॉट आंसर. अब ये कितने स्टूडेंट्स आंसर कर पाए होंगे, ये सेकेंड लर्निंग है यहाँ पे. ठीक है ना, एक तो हेलो इफेक्ट हो गया जो यहाँ पे क्रिएट हो रहा था. सेकेंड इज हाउ मेनी अमंगस्ट अस वुड रिमेंबर अ फैक्ट लाइक दिस. कुछ लोग तुक्का मार के सही निकाल लेंगे, कुछ लोग तुक्का नहीं मार के कुछ नहीं करेंगे उसके साथ, बट देन दे विल कम बैक होम एंड दे विल लाइक यार ये क्वेश्चन नहीं आता था. यू डोंट हैव टू, इफ यू आर फोकस्ड ऑन द रिमेनिंग 9 इट्स गुड इनफ. क्योंकि मेजॉरिटी स्टूडेंट्स कैन ऑल्सो नॉट आंसर सच अ क्वेश्चन. You don't have to worry about such question. अगर 99.9% students ये question answer नहीं कर पा रहे हैं because it is an unexpected, irrelevant, unimportant fact, you also don't have to run after such a question, run after the remaining 9. The game of clearing government exams is not reliant on you answering everything. Please understand this. 100% किसी के नहीं आ रहे हैं, 60-70 पे हो जाता है. But हम 10 में से 9 मतलब 90%. 90% में से भी 70 नहीं निकाल पा रहे हैं. दैट्स द प्रॉब्लम. द प्रॉब्लम इज नॉट विद दैट 10% ऑफ वन क्वेश्चन. इट्स डिपेंडेंट ऑन यू आंसरिंग इनफ नंबर ऑफ क्वेश्चंस करेक्टली. फोकस ऑन द इंपॉर्टेंट फैक्ट्स एंड यू विल बी थ्रू. वी विल बी एबल टू बेटर अंडरस्टैंड दिस कंक्लूजन व्हेन वी एनालाइज ऑल द क्वेश्चंस बिलो. अब हमारे कितने हो गए, 6 हो गए. एक निकला है जो हमारा अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन है. आप देख लोगे अपने आप 8 या 9 से ज्यादा, एक या दो से ज्यादा नहीं निकलेंगे अनइंपॉर्टेंट क्वेश्चंस. Name the mobile app recently launched in order to facilitate one nation, one ration card system. बिल्कुल simple question है, PIB का question है, ज़्यादा कोई rocket science लगाई ही नहीं है इन्होंने. Answer is मेरा राशन app. सबको पता होता है और सबको पता होना चाहिए. अगर आपको ये नहीं पता है, this means something is wrong in your preparation because आप PIB जैसी important area को miss कर रहे हो या फिर एक important current affairs को miss कर रहे हो which is covered by everyone including us. ठीक है ना,
दिस इज एन ईजी एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आस्क्ड डायरेक्टली फ्रॉम लाइव मिंट में भी था. देखो इतना सिंपल क्वेश्चन की न्यूज़पेपर में भी दे रखा है, पीआईबी को तो छोड़ दो. यू विल फाइंड इट इन ऑल मेजर करंट अफेयर्स मैगजीन्स लाइक स्पॉटलाइट. इट्स लो हैंगिंग फ्रूट एंड द स्टूडेंट इज एक्सपेक्टेड टू यूज इट वेल. ओके, ये क्वेश्चन आप गलत नहीं कर सकते. यू कैन नॉट गेट दीज काइंड ऑफ क्वेश्चन रॉन्ग. एज आई सेड, 90% जो आपकी किटी में ऑलरेडी है, जो आपकी बास्केट में ऑलरेडी है, इसमें से आप ज्यादा स्कोप नहीं है आपको गलत करने. इसमें से गलत करोगे और फिर सिलेक्शन नहीं हुआ, फिर मत बोलिएगा कि भाई वो एक क्वेश्चन की वजह से सिलेक्शन नहीं हुआ. सिलेक्शन इसलिए नहीं हुआ बिकॉज यू कुड नॉट यूज दीज 9 क्वेश्चंस और 90% ऑफ द पेपर्स. आई होप इट्स क्लियर. ठीक है ना, कुछ क्वेश्चंस हैं एग्रीकल्चर रूरल डेवलपमेंट के, ये देखते हैं. व्हाट इज द नेम ऑफ द प्रोसेस वेयर द प्लांट इज आइसोलेटेड एंड एक्लिमेटाइज्ड टू द क्लाइमेट वेयर दे आर ग्रोन. हार्डनिंग इज द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. नाउ आई एम नॉट एन एक्सपर्ट इन एआरडी, प्लीज ये एक पहले ही मैं नोशन था दे रहा हूं, बट इवन देन मैंने गूगल किया. ऑफ कोर्स मुझे मिला कि हार्डनिंग इसका आंसर है. आई सैट विद सूरज सर, आई आस्क्ड हिम कितना डिफिकल्ट है, क्या हमने पढ़ाया है, कितना इजी है, वेदर अ स्टूडेंट इज एक्सपेक्टेड टू अंडरस्टैंड दिस एंड रिमेंबर दिस और नॉट, एंड हिज आंसर वाज यस, ये डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है. अगर यही ESI का होता तो मैं बता देता साफ साफ कि डिफिकल्ट है, इजी है. बट अकॉर्डिंग टू हिम यस इट इज अ फैक्चुअल क्वेश्चन, बट अगर किसी ने ARD के बेसिक्स पढ़े हैं तो उसको ये आना चाहिए. ओके, द मैक्स दैट वी कैन डू इज से कि प्रॉबेबली टू फैक्चुअल एंड टू डिफिकल्ट, ARD मेरी वीक है इसलिए मुझे नहीं आता. इवन देन आउट ऑफ 7 questions, 8 questions यू गॉट ओनली 2 रॉन्ग. आपके अभी भी 80% सही हो चुके हैं. ओके, दिस इज सिंपल एंड टेक्निकल क्वेश्चन दैट डिमांड्स योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ एग्रीकल्चर. If you are well versed with agriculture terms and concepts, it's a low hanging fruit. If you are well versed with agriculture, मैं ये बोल ही नहीं रहा हूँ कि ये question आसान है सबके लिए. ये उसके लिए आसान है whoever has read agriculture, थोड़ा detail में पढ़ा है. ठीक है ना? If you are not prepared well for agriculture, then it is undoable. The learning we get from such questions is not to ignore core concepts. चाहे agriculture हो, चाहे ESI हो, चाहे कुछ और हो, it's always important to focus on the core concepts because वहां से factual questions convert होके आते ही आते हैं. Okay? Remember, this looks like a factual question since it specifically asks the name of the process, but it's not. ये factual question नहीं है, directly conceptual है. क्यों conceptual है? Because this is not simply asking you the name of this process. वो it's trying to understand whether you understand what hardening is or not. Whether you can differentiate between erosion, domestication, agronomy, hardening, genome editing or not. वो समझना चाह रहा है आपसे इस question के through कि आपकी conceptual understanding कितनी clear है. Remember, elimination से भी निकाल सकते हो. If your concepts of other, your understanding of other concepts, other terms was good enough. ठीक है ना? तो ये conceptual understanding पे focused है question. दिखने में factual है, but है नहीं. 9th क्वेश्चन पे आते हैं. आई होप यू राइटिंग डाउन ऑल दीज लर्निंग्स बिकॉज जब तक लिखोगे नहीं तब तक कर नहीं पाओगे. ओके, वेरी इंपॉर्टेंट कि आप लिखो इन चीजों को एक नोटबुक में और फिर इसको दिमाग में रखो कि यार फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स इफ आई एम नॉट ऑलरेडी फॉलोइंग दीज आई हैव टू स्टार्ट फॉलोइंग दीज स्मॉल स्मॉल टिप्स. द ब्रांच ऑफ एग्रीकल्चर क्वेश्चन नंबर 9 दैट डील्स विद मैनेजमेंट ऑफ सॉइल एंड वाटर इज कॉल्ड एज. मैनेजमेंट ऑफ सॉइल एंड वाटर, ये सीधा डेफिनेशन उठाई है इन्होंने. वेरी सिंपल क्वेश्चन, द आंसर इज एग्रोनॉमी. चैप्टर 2 है एग्रोनॉमी. अगर आपको डेफिनेशन ही क्लियर नहीं है तो ऑफकोर्स सेलेक्शन की बात तो भूल ही सकते हो. वेरी सिंपल क्वेश्चन, आई थिंक ये मुझे भी आता था, इतना सिंपल क्वेश्चन था ये, क्योंकि एग्रोनॉमी तक मैंने भी पढ़ा था. आई हैव रेड सम अदर कॉन्सेप्ट्स लाइक एनवायरमेंट, ऑर्गेनिक फार्मिंग, अभी आई एम रीडिंग इरीगेशन. तो आई ऑल्सो कीप ट्राइंग टू लर्न मोर थिंग्स फ्रॉम एग्रीकल्चर, बट एग्रोनॉमी वॉज समथिंग दैट आई लर्न, दैट आई रेड एंड आई अंडरस्टूड इट. स्ट्रेट क्वेश्चन दैट इज अगेन टेस्टिंग योर कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी. ये फैक्चुअल नहीं है, कॉन्सेप्चुअल है. आई होप यू आर गेटिंग इट. इफ यू आर अवेयर अबाउट द मीनिंग्स एंड डेफिनेशंस ऑफ डिफरेंट ब्रांचेस ऑफ एग्रीकल्चर, दिस क्वेश्चन इज अ श्योर शॉट फॉर यू. ओके, वी कैन नॉट लेट दीज क्वेश्चन स्लिप आउट ऑफ आवर हैंड्स. दे आर अपॉर्चुनिटीज, दे आर नॉट थ्रेट्स. तो हमें 9 में से अगर हम एग्रीकल्चर के 3 हटा दें तो भी 7-6 क्वेश्चन थे ऐसे. एग्रीकल्चर के 2 क्वेश्चन, 7 क्वेश्चन, 7 में से एक था अनएक्सपेक्टेड, जो मैं बोल रहा हूँ आपको साफ साफ, यू आर नॉट एक्सपेक्टेड टू अंडरस्टैंड दैट आंसर दैट. 7 में से 6 आपके एक्सपेक्टेड थे,
दो ये दोनों क्वेश्चन कॉन्सेप्चुअल थे, तो ये दोनों में से एटलीस्ट एक तो आपको आना चाहिए था, इफ नॉट बोथ. ओके, द सैड रियलिटी इज दैट वी आर सो बैडली फोकस्ड ऑन डिफिकल्ट क्वेश्चन दैट वी फॉरगेट अबाउट दीज सिंपल वंस एंड हर्ट आवर सेल्फ इन द एग्जाम. ओके, और हम ये करते हैं, वी ट्राई एंड फोकस सो मच ऑन द डिफिकल्ट एरियाज दैट वी फॉरगेट अबाउट द ईजी एरियाज जहां से क्वेश्चन आ रहे हैं. 10th क्वेश्चन पे आते हैं. आई होप यू रिटन डाउन दिस लर्निंग एज वेल. फोकस ऑन द बेसिक्स, फोकस ऑन द कॉन्सेप्ट्स, गेट टू द डिफिकल्ट एरियाज लेटर. पहले बेसिक्स तो अपने क्लियर कर लो, वहां से क्वेश्चन आ रहे हैं. द प्रैक्टिस ऑफ फॉरेस्ट्री इन एरियाज डिवॉइड ऑफ ट्री ग्रोथ एंड अदर वेजिटेशन सिचुएटेड इन प्लेसेस अवे फ्रॉम कन्वेंशनल फॉरेस्ट एरियाज विद द ऑब्जेक्ट ऑफ इंक्रीजिंग द एरिया अंडर ट्री ग्रोथ, इसको हम क्या बोलते हैं? सोशल एग्रो इकोलॉजिकल एक्सटेंशन मिक्स्ड. एलिमिनेशन से साफ साफ निकल रहा है आंसर. मैंने फॉरेस्ट्री नहीं पढ़ा है, फिर भी एलिमिनेशन से आंसर निकल रहा है. बट इवन देन यू एज अ स्टूडेंट ऑफ एग्रीकल्चर इज एक्सपेक्टेड टू अंडरस्टैंड दिस. ये भी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था. इफ यू रेड फॉरेस्ट्री एंड अंडरस्टूड इट वेल, दिस इज अ नो ब्रेनर. इट्स अ सिंपल एंड कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन जस्ट लाइक द अदर्स अबव. सिंपल देख लिया हमने, स्ट्रेट फॉरवर्ड. 10 में से एक क्वेश्चन था ईएसआई का विच वॉज नॉट डूएबल, डिफिकल्ट. और जो अगर 100 लोग ने दिया होता पेपर तो उसमें से 99 लोगों को नहीं आता होगा, एक को शायद आता होगा. बट यू डोंट हैव टू बी दैट वन. 99 में से आपको 99 में से ये फोकस करना है कि मेरे 9 में से 9 सही हो जाए. 9 में से 8 भी सही हो जाएंगे तो भी चल जाएगा. ओके, सो फोकस ऑन द बेसिक्स, फोकस ऑन व्हाट्स इंपॉर्टेंट, फोकस ऑन व्हाट इज आउट देयर इन फ्रंट ऑफ यू. पहले उसको कवर कर लो, फिर कुछ अलग करने की सोचना. ओके, ऑन एनालाइजिंग द अबव वन मार्कर्स वन थिंग इज क्लियर, दे आर ईदर फैक्चुअल और कॉन्सेप्चुअल. फैक्ट्स आर ऑल्सो नॉट डिफिकल्ट वंस. आउट ऑफ 10 क्वेश्चन ओनली वन क्वेश्चन वॉज अ डिफिकल्ट एंड लेस नोन फैक्ट. ऑल द अदर्स वर वेल विद इन द रीच ऑफ अ सीरियस एस्पिरेंट हु हैज डन हिज और हर होमवर्क. व्हाट्स द होमवर्क? कवर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, इंपॉर्टेंट टर्म्स, कॉन्सेप्ट. डू नॉट लीव आउट द इंपॉर्टेंट वंस. Forget about the less known facts. No matter how hard you prepare, there will always be such questions. वो एक दो क्वेश्चन डालेगा ही डालेगा, because he wants to throw you off your game and see how you react. इसलिए भी डालता है, ठीक है ना? ऐसा नहीं है कि वो चाह रहा है ऐसा बंदा जिसको वो sixth question आता हो education वाला. He doesn't want that kind of a kid. He wants that kid जिसको 9 में से 9 आते हो, ठीक है ना? Important and relevant stuff. फोकस ऑन मेजोरिटी, डोंट फोकस ऑन माइनॉरिटी. अब आते हैं 2 मार्कर्स पे. दो 2 मार्कर्स में भी हमें बहुत सिमिलर अप्रोच दिखेगी, ठीक है ना? ये ज्यादा डिफिकल्ट होंगे, ये ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव होंगे, इट्स गोइंग टू बी मोर टाइम कंज्यूमिंग. ऐसा कुछ हमें एक पैराग्राफ दिया हुआ था. एज पर रिसेंटली रिलीज्ड क्वेश्चन 11, सेकेंड एडवांस एस्टिमेट ऑफ एरिया एंड प्रोडक्शन ऑफ हॉर्टिकल्चर, विच स्टेट हैज द हाइएस्ट शेयर अमंग मेजर वेजिटेबल प्रोड्यूसिंग स्टेट. फैक्चुअल क्वेश्चन दे दिया आपको, यहाँ पे कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाया, बट एरिया इंपॉर्टेंट है. सेकेंड एडवांस एस्टिमेट सेप्टेम्बर अक्टूबर लास्ट ईयर तभी आया था, उसी टाइम के अराउंड, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है. तो करेंट अफेयर्स में से निकाल के दिया है आपको क्वेश्चन. PIB में भी ये क्वेश्चन आया था, PIB में भी दी हुई थी रिपोर्ट. ओके, अ डायरेक्ट क्वेश्चन फ्रॉम सेकेंड एडवांस एस्टिमेट, एन एक्सपेक्टेड वन. There are some reports, some surveys, schemes and concepts that you cannot miss. अब आपको क्या करना है? Important stuff ही cover करना है सबसे पहले. आपका target यही होगा. Make sure you cover the most important concepts, reports, surveys and schemes. Okay? Current affairs में majority आपको मिल जाएगा. 100 आपको चाहिए तो 99 आपको current affairs में मिल जाएगा. एक कोई ना कोई इधर उधर skip होता है. You cannot get away from that. वो skip हो गया ही होगा. We will cover the well-known stuff when the time comes. With that and with this approach, that time never comes. हम लोग क्या करते हैं? हम लोग बोलते हैं कि unimportant अभी कवर कर लेते हैं, या फिर ये वाला difficult लग रहा है इसको कवर कर लेते हैं. Economic survey बाद में कर लूँगा, because economic survey looks like something huge, कि ये तो हो नहीं पाएगा या बहुत time consuming है, एक ही question आता है, इतना बड़ा survey पढ़ना है. Just पढ़ लो भाई, just पढ़ लो. You are increasing your probability of getting some marks from an area जहाँ से question आने के chances बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना? So cover the important areas first and then come to the less important ones.
Which of one of the following portals has been launched to provide information on horticulture assessment management using geoinformatics? ये मैं बोलूंगा कि ये डिफिकल्ट भी है और इजी भी है. क्यों है ये डिफिकल्ट और क्यों है ये इजी? बहुत सिंपल सा रीजन है, बट बहुत इंटरेस्टिंग रीजन है. द आंसर इज दिस चमन. अभी जो चमन है ये लॉन्च हुआ था 2014 में. सो ऑन यू नो फर्स्ट लुक आपको लगेगा यार ये 2014 का 2021 में पूछा है. बट द रीजन इट वॉज आस्क्ड इज बिकॉज पीआईबी में ये दिया हुआ था और सर ने आयाश विद मनीष सर एन ई सेड कि मैंने पीआईबी में ये देखा था और मैंने ये उस दिन के करंट अफेयर्स में डाल भी दिया था. इसलिए अब आपने वो स्किप कर दिया तो कहीं ना कहीं यू हर्ट योरसेल्फ. ओके, पीआईबी रिलीज 3rd August 2021 का दिया हुआ है ये और तभी कवर किया हुआ था, इसलिए ये वहां से क्वेश्चन पूछा गया. अनदर लर्निंग दैट वी गेट, पीआईबी 247 नहीं स्किप कर सकते, वहां से क्वेश्चन बनेंगे ही बनेंगे. टू मार्कर फैक्चुअल क्वेश्चन दिख रहा है जो वो पीआईबी से उठाया हुआ है डायरेक्टली. ठीक है ना, ये हमारी एक और लर्निंग यहाँ पे हो गई. प्रोक्रेस्टिनेट नहीं कर सकते कि हम पहले कुछ और उठा लेते हैं, कोई और करंट अफेयर्स उठा लेते हैं, वो हो जाएगा फिर पीआईबी उठा लेंगे टाइम मिलेगा तो, बिकॉज इट इज ह्यूज. हर दिन का एक डॉक्यूमेंट दे देते हैं सर तो बहुत ज्यादा है, बट वहां से क्वेश्चन आ रहे हैं इसीलिए दे रहे हैं, इसीलिए कवर कर रहे हैं. ठीक है ना, डू नॉट इग्नोर वॉट वी टीच यू. शॉर्टकट्स वोंट वर्क, हार्ड वर्क विल. शॉर्टकट कभी काम नहीं आते, कभी भी उससे सिलेक्शन नहीं होगा. नेक्स्ट पे आते हैं. टू मार्कर्स में भी ऐसा नहीं है कि बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस हैं, फैक्चुअल क्वेश्चंस भी हैं. अगेन अनदर क्वेश्चन फ्रॉम सेकंड एडवांस्ड एस्टिमेट ऑफ एरिया एंड प्रोडक्शन ऑफ हॉर्टिकल्चर. व्हाट इज द हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन इन द कंट्री? 329.86 मिलियन टन्स. स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, चीट शीट से आंसर हो सकता था. इफ यू हैड क्रिएटेड दैट प्लीज गो टू यूट्यूब एंड have a look at how I have made cheat sheet for you. I have taught you how to make cheat sheet. और वो आपको खुद बनानी है, मैं आपको बना के नहीं दे सकता, मैं बना भी नहीं पाऊंगा. Why? Because जब आप खुद वो लिखोगे ना तभी आपको याद रहेगा. मैं आपको दे दूंगा और आप वो रट के चले जाओगे, नहीं होगा एग्जाम में. You will not be able to recall. 329 नहीं रिकॉल होगा, बिलीव मी. 32.68 करके आ जाओगे वहाँ पे. That mistake is going to happen. If you don't make your own cheat sheet, ठीक है ना, हम आपको फैक्ट्स देते हैं, हम आपको बताते हैं कैसे cheat sheet बनानी है, आपको बनानी ही पड़ेगी. Okay. Along with, हाँ ये वाला क्वेश्चन है. अब ये क्वेश्चन का मैंने एनालिसिस थोड़ा एडवांस में डाल दिया है. दिस क्वेश्चन इज एन अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन. एक तो इसमें लॉजिकल भी है बट एट द सेम टाइम अनएक्सपेक्टेड भी है. अगर आपने फाइनेंस कभी नहीं पढ़ा है, यू हैव नो आइडिया, नॉट प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई, देन आई कैन नॉट एक्सपेक्ट कि आपको ये आंसर आता हो. बट इन एनी केस लेट्स डिस्कस इट. आया कहाँ से? फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस करके देर इज अ टॉपिक इन ESI इन NABARD. अलॉन्ग विद रेगुलेटिंग देयर जनरल एक्टिविटीज, आरबीआई ऑल्सो गवर्न्स द बैंकिंग कंपनीज वाइंडिंग अप प्रोसेस. अब अगर आपने थोड़ा भी आरबीआई के बारे में पढ़ा है तो आरबीआई दो एक्ट्स के बेसिस पे काम करता है. एक तो हो गया आरबीआई एक्ट 1934 और एक हो गया बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949. नाउ दिस बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, थ्रू दिस आरबीआई रेगुलेट्स द बैंकिंग सेक्टर. तो जो भी बैंकिंग के अंदर आता है, ऑल काइंड्स ऑफ रेगुलेशन आर डन थ्रू दिस. और आरबीआई खुद को कैसे डील करता है? थ्रू आरबीआई एक्ट 1934. इफ इट डज एनीथिंग आउटसाइड ऑफ दिस एक्ट, फिर वो इनवैलिड एक्टिविटी हो जाएगी. ठीक है ना. Winding up can be either through High Court or it can be voluntary winding up. Act mentioned in the above passage. अब इसके basis पे हमें बताना है कि banking companies जो है उनका winding up कौन से act के अंदर आता है. Eliminate भी कर सकते थे. वहाँ पे थोड़ा सा confusion कुछ students को हो सकता था whether it is RBI Act or Banking Regulation Act. But logic मैंने आपको बताया है. अगर आपको logic पता होगा then it's a very simple question. Free के दो number बांट दिए. Logic नहीं पता होगा then of course it's a difficult question. ठीक है ना. ये हो गया हमारी लर्निंग इसके बीच में. बट इफ यू अप्लाई लॉजिक सिंस द पैराग्राफ पर्टेन्स टू आरबीआई पावर ओवर बैंक्स, इट शुड कम अंडर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट. ये लॉजिक लगा सकते थे बट आई डोंट एक्सपेक्ट ऑल ऑफ यू टू अप्लाई दैट लॉजिक. इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये ईजी भी है और डिफिकल्ट भी है. मैं ज़बरदस्ती इसको ईजी नहीं कहना चाहता. आई डोंट वॉन्ट टू यू नो डेस्परेटली वॉन्ट टू पुट ऑल द क्वेश्चन इन ईजी कैटेगरी. जो डिफिकल्ट है स्टूडेंट्स के लिए वो डिफिकल्ट है. Which section of the act mentioned in the above passage has been amended? Section 45 amend हुआ था 2000
20 में 2020 21 में 21 में वो स्टार्ट हुआ, RBI अमेंडमेंट 2020 में वो आया था. नाउ अगेन टू थिंग्स हियर, बिकॉज दैट अमेंडमेंट डज नॉट पर्टेन टू NABARD स्पेसिफिकली, इसीलिए आपको नहीं पता होना चाहिए था, यू डिड नॉट हैव टू, एंड इट्स अ फैक्चुअल क्वेश्चन, सो इट इज अ डिफिकल्ट क्वेश्चन. अगर आपने अमेंडमेंट पढ़ा भी है, इवन देन इट इज अ डिफिकल्ट क्वेश्चन. और बिलीव मी, 100 में से 99 नहीं, 100 में से 99.999 स्टूडेंट्स वुड नॉट डू द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. तो आपको भी जरूरत नहीं है, यू डोंट हैव टू रन आफ्टर सच अ क्वेश्चन. इसीलिए मैं बहुत ज्यादा इस पर टाइम भी नहीं लगाना चाहता, है वो डिफिकल्ट क्वेश्चन. 16th पे आते हैं. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिलेटेड टू द अबव मेंशनड एक्ट इज करेक्ट. नंबर वन, द एक्ट विल नॉट बी एप्लीकेबल टू प्राइमरी एग्रीकल्चरल क्रेडिट सोसाइटीज, कोऑपरेटिव सोसाइटीज whose principal business is long-term financing. The bill allows central bank to initiate a scheme for reconstruction and amalgamation of a bank without placing it under moratorium. The changes will not affect existing powers of state registrars of cooperative societies under state laws. Again, difficult lag raha hai dikhne mein? Difficult hai. Logic lagaoge, thoda bahut eliminate kar paoge. 2020 is the time when we were going through COVID. So, isliye moratorium mein na dal ke bhi इट वॉज प्रोवाइडेड कि यार आर बी आई के पास ये पावर होनी चाहिए, डू नॉट टॉर्चर द बैंक इफ द बैंक इज नॉट डूइंग वेल, तो बैंक को रिकन्स्ट्रक्ट कर दो या फिर अमेलगमेट कर दो विदाउट पुटिंग इट अंडर मोरेटोरियम, बिकॉज इफ यू पुट इट अंडर मोरेटोरियम इट कैन नॉट कैरी आउट इट्स बैंकिंग एक्टिविटी एनीमोर. वो एक तरीके से बंद हो गया धंधा उस टाइम के लिए. लेट्स नॉट डू दैट बिकॉज द बैंकिंग सिस्टम इज ऑलरेडी स्ट्रगलिंग. ये 2020 की बात है, तो लॉजिकल लगता है, बट आई डोंट एक्सपेक्ट कि आपको ये पता हो अनलेस यू हैव डिटेल नॉलेज अबाउट फाइनेंस एंड बैंकिंग. और NABARD के स्टूडेंट्स को नहीं पता होती, इसीलिए डिफिकल्ट क्वेश्चन की कैटेगरी में हम इस क्वेश्चन को भी डाल सकते हैं. तो इस एरिया से जो भी क्वेश्चन आए, वो क्वेश्चन विदाउट एनी डाउट वर डिफिकल्ट. ठीक है ना. द अबव क्वेश्चन इज टेकन फ्रॉम अमेंडमेंट ऑफ BR एक्ट फाइनलाइज एंड अप्रूव्ड इन 2020. सिंपल एंड एक्सपेक्टेड एरिया इन एग्जाम्स, बट नॉट इन NABARD. RBI में आता तो हम एक्सपेक्ट कर सकते थे कि हाँ यार ये तो अच्छा क्वेश्चन है, बट यहाँ के लिए डिफिकल्ट क्वेश्चन. वी नो दैट दिस हैज बीन टेकन फ्रॉम फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस इन इंडिया, बट आई वुड नॉट एक्सपेक्ट कि आपको ये 100% आना ही चाहिए. आता है तो बहुत अच्छी बात है. अगेन 100 में से आई नो 99.9 स्टूडेंट्स वुड नॉट नो दिस, दैट इज अ गारंटी. ओके, ऑर्गेनिक पे है. विच आर द फॉलोइंग स्टेट, पूरा पैराग्राफ नहीं पढ़ेंगे, लेट्स कम टू द क्वेश्चन फर्स्ट. Which of the following state is the first to become completely organic? The easiest question, ये आपको गलत नहीं हो सकता, सबको पता है. अभी मैं सेकेंड क्लास के बच्चे को भी पूछ लूंगा फोन करके, वो भी बता देगा. YouTube पे डाल दूंगा, LKG का बच्चा भी बता देगा, जिसको राइटिंग जिसको अभी पढ़ना नहीं आता होगा. सिक्किम इज द स्टेट. ओके, लुक्स लाइक अ वेरी डिफिकल्ट क्वेश्चन फॉर स्टूडेंट्स हु हैव नॉट बीन रीडिंग रेगुलरली करेंट अफेयर्स. अब इसमें क्या पता लगता है, इसमें ये आपको नॉलेज मिल रही है, इसमें टेक अवे क्या है, सिक्किम हैज was announced as the first organic state a long time back. But wo news mein hamesha rehta hai. It stays in news whenever there is a talk of organic farming, there is a talk of Sikkim. Agar baat ho rahi hai organic farming ki, Sikkim ki baat to hogi hi hogi. Hamesha. Aur news mein bhi hogi, PIB mein bhi hogi, hamare current affairs mein bhi hogi, videos mein bhi hogi, sab jagah hoti hai. Therefore, it is becomes an expected question. Difficult दिखने में है, but it is not a difficult question. ये EPIDA की website से उठाया directly इन्होंने question. EPIDA की website पे जाओगे, वहाँ पे organic farming का एक ही page है, हर एक अलग अलग area का एक page है, उसमें दिया हुआ है साफ साफ. और agriculture पढ़ रहे हो तो I think EPIDA की website तो पता होनी चाहिए, you should be covering it, हम तो cover कराते हैं. ठीक है ना. द लर्निंग है, एक लर्निंग तो मैंने आपको बता दी कि अब जो मैं बता रहा था उससे लर्निंग क्या निकलती है. लर्निंग उससे ये निकलती है कि करंट अफेयर्स को प्लीज लिमिट मत करो. ऑफकोर्स अभी तो एग्जाम बस एक महीना बचा है, सो यू डोंट हैव एन ऑप्शन, बट फॉर स्टूडेंट्स वो टारगेटिंग लेट्स से नेक्स्ट ईयर या फिर RBI या अपकमिंग से भी एग्जाम, डू नॉट लिमिट योर सेल्फ टू 3 months, 4 months करंट अफेयर्स अनलेस यू डोंट हैव टाइम. अगर आपके पास समय है तो निकाल के प्लीज पढ़ो करंट अफेयर्स को, बिकॉज ऐसी इंफॉर्मेशन 3 महीने 4 महीने में लिमिटेड नहीं होती, इट कीप्स कमिंग रेगुलरली. एंड द मोर यू रीड रेगुलरली, द मोर यू विल बी वेल वर्स्ड विद दीज काइंड ऑफ क्वेश्चंस, इट विल बिकम इजीयर फॉर यू टू आंसर देम. द लर्निंग हियर इज आल्सो सेकंड लर्निंग टू कवर एग्रीकल्चर रिलेटेड वेबसाइट्स थरली.
उसमें ये नहीं कि एनुअल रिपोर्ट उठा के 200 पेज की एनुअल रिपोर्ट पढ़ रहे हैं, उनके पेजेस होते हैं वेबसाइट्स के बहुत सारे, वन पेजर्स होते हैं, दे हैव ब्यूटिफुली क्राफ्टेड इन्फॉर्मेशन, प्लीज स्टार्ट यूजिंग दैट, ठीक है ना, वो बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, विच आर द फॉलोइंग स्कीम इज एसोसिएटेड विद ऑर्गेनिक फार्मिंग, सिंपलेस्ट क्वेश्चन, स्कीम्स जो ढंग से करके गया होगा उसके लिए बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आई वुड से द इजिएस्ट क्वेश्चन इन द एंटायर पेपर प्रॉब्लम, ओके। This question is a mixture of schemes and organic farming. I would like to classify it as a question belonging to schemes, since knowing the objectives of all major schemes is your primary responsibility as a serious aspirant. Again, a low-hanging fruit, one of the easiest questions that could have been asked. You are expected to know the main objectives and areas of functioning of these schemes because all your competitors, so mein se 99 logon ko aata hoga ye, 99 out of 100 would know the answer. You cannot be that remaining one. You have to be amongst the 99 who know the answer to this question. Har question ko isi tarah se dekhna zaruri. Which amongst the following states has largest area under organic farming? Ye question bhi again, EPIDA ki same page se nikala gaya hai. If you're covering these websites regularly, bahut zyada samay bhi nahi lagta hai, make a list of 4-5 websites, that's it, usse zyada nahi hai, to bhi aap kar sakte ho. Pure factual question. Taken from agriculture website without any amendments or complications. As said above, if you are able to cover government websites thoroughly, you can get these questions right and have an edge. Okay? NABARD is going to hire anyways. If you want to be one of those officers, to aapko itna effort to maarna padega. Sab kuch aapko Telegram pe nahi milega. That's a reality. Next question, which of the following is the single largest category of crops under organic farming in terms of commodities? Oil seeds. Same website, same page se question nikala gaya hai. Also taken from one of the government websites on agriculture. Direct question without any unnecessary details. Zabardasti complicate nahi kara hai. Time waste nahi karenge. Learning hum already dekh chuke hain. Ayushman Bharat. Instruction, let's come to the question first. The scheme envisions to help mitigate catastrophic expenditure on medical treatment. Now, this is the logical question. It made me laugh. Why? Because koi bhi aadmi, any student who understands the scheme, not only mugs it up, khali ratna nahi hai, who understands how a scheme or every scheme works, would be able to answer this question. And a student who just mugs up a scheme and goes and expects ki mere saare sahi ho jayenge, uska ye wala question ka answer galat hone hi wala hai. That's a certainty. मैं श्योर शॉट लिख के दे सकता हूँ. Options क्या हैं? Options बड़े interesting हैं. Covers up to 3 days of pre-hospitalization and 15 days post-hospitalization. Covers both non-intensive and intensive. The beneficiary can visit any empaneled public or private hospital. Implant medical services are also provided. अब भाई आयुष्मान भारत है, 5 लाख का treatment दे रहे हो to every citizen, every person who is enrolled. Number one, of course, the idea behind Ayushman Bharat was, ek toh migration should not be a problem. Bihar ka banda Delhi aake kaam kar raha hai, he should be able to use his insurance cover here. Secondly, not limited to public, private mein bhi jaane do. Kyunki otherwise, public mein quality nahi milti hai, nobody would want to get into Ayushman Bharat. Logical hai. Aur kisi ne rata hoga toh wo confused ho jayega, yaar private padha tha ke nahi padha tha, tha ke nahi tha, galat ho jayega. Implant medical services also provided where necessary. Every kind of medical services provided. आपको बहुत गंभीर बीमारी हो गई है, that is also covered with a maximum limit of 5 lakh. That is the only condition. Other than that, कुछ नहीं है. Logical है, सही ही होगा, chances are very high. Covers both non-intensive and intensive care services. अब भाई intensive care हो, ICU में हो या non-intensive हो, even if you are admitted in the hospital, non-intensive कुछ बीमारी भी हो गई, that also should be covered ना. लॉजिकल है, कवर हो रहा है. यहाँ पे लोगों को लग रहा है कि यार ये 3 days 15 days थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा है, बट ऑप्शंस ऐसे थे, यू कुड हैव इजीली आंसर्ड दिस क्वेश्चन, ऑल आर करेक्ट. इफ यू गूगल PMJAY, यू विल फाइंड ऑल द अबव फीचर्स ऑन द फर्स्ट पेज. दैट्स हाउ इजी दिस क्वेश्चन इज, अगर हम खाली इन्फॉर्मेशन की बात करें. एनी ऑर्गेनाइज स्टूडेंट हु अंडरस्टैंड्स द मेथड ऑफ प्रिपरेशन वुड एटलीस्ट गूगल द टर्म्स ही रीड्स. ये एक और लर्निंग हो गई. एक तो लॉजिक हो गया, दूसरा जो भी पढ़ रहे हो यार एक बार गूगल करके, एक क्रेडिबल वेबसाइट देख के, ऐसा नहीं कि गूगल में जो सबसे ऊपर आ रही है वेबसाइट उसको पकड़ लिया. थोड़ी क्रेडिबल वेबसाइट देखो कि वहाँ पे गलत इन्फॉर्मेशन ना हो. 10-15 मिनट 20 मिनट हर एक टॉपिक पे लगाओ,
इट विल गिव यू मार्क्स इन द एग्जामिनेशन लाइक दिस, ठीक है ना। दो लर्निंग्स हमने यहां पे देख ली। क्वेश्चन 22, विच आर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर नॉट करेक्ट। ये उससे भी बड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है, सबसे बड़ा लॉजिकल क्वेश्चन है। JAY पढ़ के गए थे, आयुष्मान भारत नहीं होगा अगर रट के गए थे, समझ के गए थे, देन ओनली यू कैन डू दिस। देर इज अ रेस्ट्रिक्शन ऑन फैमिली साइज। रेस्ट्रिक्शन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? नहीं होना चाहिए, काट दो, लॉजिकल नहीं है। इट इज नॉट करेक्ट, सो इट इज गोइंग टू बी वन ऑफ आवर ऑप्शंस। सर्विसेज आर नॉट पोर्टेबल। पोर्टेबल नहीं होती तो इट वुड नॉट हैव बीन अ सक्सेस, फेल हो जाता पहले ही दिन। कैन नॉट बी। इट प्रोवाइड्स कैशलेस एक्सेस टू हेल्थ केयर सर्विसेज एट द पॉइंट ऑफ सर्विस। कैशलेस देता है, सही है। द डिजीजेज आर ट्रीटेड इफ रीअकर्ड आर ऑल्सो कवर्ड। कोई बीमारी हुई, ऑपरेशन कराया, फिर से हो गई, कवर होना चाहिए। ओके, वाई वुड आयुष्मान भारत वॉन्ट टू लिमिट इट टू ओनली वन ट्रीटमेंट ओनली वंस? कोई लॉजिक नहीं है उसके पीछे, है ना। कुछ ऐसा तो नहीं है कि लॉटरी लग रही है कि एक ही बार लग सकती है, दोबारा नहीं खेल सकते सेम गेम। तो इसीलिए 3 और 4 हमारे सही ऑप्शन से निकल सकते हैं यहाँ से, 1 and 2 आर इनकरेक्ट। लॉजिक, बेसिक लॉजिक अप्लाई हो रहा है यहाँ पे, और कुछ नहीं। आई बिलीव द क्वेश्चंस इन दिस, ऑप्शंस इन दिस क्वेश्चन आर अ मिक्स ऑफ लॉजिक, प्रेजेंस ऑफ माइंड एंड नॉलेज। तीनों का मिक्स है, बट मैं फिर से बोलूंगा सबसे बड़ा यहाँ पर है प्रेजेंस ऑफ माइंड एंड लॉजिक। द गुड न्यूज इज दैट इन सच क्वेश्चंस लॉजिक कैन ओवरपावर नॉलेज वेरी ऑफन। ऐसे क्वेश्चंस एक दो होते हैं एग्जाम में, एंड आई हैव सीन ये जो स्टूडेंट सक्सेसफुल हुआ है ना, एस लेके बैठा है अपने सर के ऊपर, ही इज एबल टू डू दिस क्वेश्चंस राइट। और ये जो स्टूडेंट सोच रहा है कि मेरा क्यों नहीं हुआ, मैं सब पढ़ के गया था, ये ऐसे लॉजिकल क्वेश्चंस में दिमाग नहीं लगा पाया, गलत हो गया, दैट इज वाई अपने सर पे एफ लेके बैठा हुआ, फेल हो गया। ऑप्शन 1 पुट्स अ रिस्ट्रिक्शन ऑन जेंडर, सबसे बड़ा है, उससे भी बड़ा, फैमिली साइज तो छोड़ो, जेंडर विमेन पे लगा रहा है, कैसे हो सकता है, पॉसिबल नहीं है, हल्ला हो जाएगा, राइट, लॉजिकल है। That can never happen in a governance scheme, eliminated. Option 2, second, यहाँ पे एक और learning देख रहा हूँ, logic तो एक learning है, elimination सिखा रहा हूँ आपको मैं यहाँ पे, I'm teaching you that. Option 2 restricts portability. In an age when ration cards are becoming portable and there is so much migration, portability is a necessity. Eliminate कर दो, हो गया, ठीक है ना। Option 3 provides cashless access. सब कुछ cashless जा रहा है, why would the government go otherwise and do something that is not cashless? इट विल बी एक्सेप्टेड, सही ऑप्शन होगा, लॉजिकल है। ऑप्शन 4 कवर्स रीअकरेंस, व्हाई नॉट, व्हाई शुड रीअकरेंस बी एलिमिनेटेड और रिस्ट्रिक्टेड? नॉर्मल सी बात है, ऐसे जमाने में कौन सी सरकार ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट करेगी अपने लिए कि रीअकरेंस हो गई तो अब नहीं आ सकते यहाँ, अब कहीं और जाओ, कॉज दैट शुड नॉट हैपन। प्योर बेसिक लॉजिक, वी क्रैक द क्वेश्चन ईजिली ओनली बेस्ड ऑन लॉजिक। एलिमिनेशन मैंने आपको सिखा दिया यहाँ पे, ठीक है ना। Our work is not over yet. I know काफी लंबी हो गई session, but important है। 23. Which among the following are the beneficiaries of the scheme mentioned in the above passage? Home-based worker and tailor, construction workers, mechanics, handicraft workers. Beneficiaries कौन है आयुष्मान भारत के? भाई कौन सा क्यों नहीं होना चाहिए beneficiary? You ask another question from the examiner. Why should a tailor not be a beneficiary? Why should a construction worker not be a beneficiary? Why should a mechanic not be a beneficiary? Why should a handicraft worker not be a beneficiary? Normal सा question है, normal सा answer है. Logic, logic, logic. इससे easy questions आपसे पूछे नहीं जा सकते. Why should any of the above category be eliminated from the benefits of आयुष्मान भारत? कोई reason ही नहीं है, इसलिए logic के basis पे answer किया. और lot of students have done these questions incorrectly in the exam. I remember it, I know it very clearly. गलत करके आए हैं. क्यों? क्योंकि बस नॉलेज के बेसिस पे जा रहे हैं कि यार ये तो पढ़ा ही नहीं था, ये तो गलत हो जाएगा। यू ऑलरेडी डिसाइडेड दैट दिस, यू डोंट नो द आंसर टू दिस क्वेश्चन, आता भी होगा तो भी नहीं कर सकते। नेक्स्ट पे आते हैं, लर्निंग सीख ली। विच अमंग द फॉलोइंग इज और आर नॉट वन ऑफ द पिलर्स ऑफ द पॉलिसी मेंशन्ड इन द अबव पैसेज। पिलर्स कौन कौन से नहीं है? एक्सेस, अफोर्डेबिलिटी, इलॉजिकल क्वेश्चन अगेन, एक्विटी, अकाउंटेबिलिटी, लीडरशिप। क्वेश्चन, स्कीम कौन सी है? आयुष्मान भारत। किसके बेसिस पे है? हेल्थ के ऊपर है। ऑब्जेक्टिव क्या है? यूनिवर्सल हेल्थ केयर, सबको हेल्थ देना है। जब आप यूनिवर्सल की बात करते हो तो आप एक्सेस की बात कर रहे हो, यहाँ पे आप इंश्योरेंस दे रहे हो 5 लाख तक, अफोर्डेबिलिटी की बात कर रहे हो, एक्विटी की बात कर रहे हो, सबके लिए प्रोवाइड करना है।
अकाउंटेबिलिटी की बात कर रहे हो, यू आर मेकिंग दी पब्लिक एज वेल एज प्राइवेट हॉस्पिटल्स अकाउंटेबल फॉर व्हाट दे आर डूइंग इन टर्म्स ऑफ हेल्थ। लीडरशिप कहीं पे दिख रही है? कहीं पे भी नहीं है। लॉजिकल क्वेश्चन है भाई, देर इज नो नॉलेज रिक्वायर्ड टू क्रैक सच अ क्वेश्चन एंड इट्स अ टू मार्कर, इट्स नॉट इवन अ वन मार्कर। आई कैन ओनली लाफ एट दिस क्वेश्चन, दैट्स व्हाट आई हैव रिटन। It's such an easy question that every student has an obligation. You don't have a right, you have an obligation to get it right. गलत करोगे तो फिर पढ़ना छोड़ दो, कुछ और कर लो जिंदगी के साथ। It talks about insurance for medical treatment. It thus has to focus on access, affordability, equity, accountability automatically, cashless वगैरह हो रहा है तो उसके थ्रू IGRA। लीडरशिप की बात कहाँ हो रही है? लीडरशिप तो कहीं दिखी नहीं रही पूरी स्कीम में। अब ऑफकोर्स कोई भी स्कीम लॉन्च करिए, मोदी जी की लीडरशिप तो आएगी आएगी, बट दैट्स नॉट अ फीचर ऑफ द स्कीम इटसेल्फ। वो कनेक्शन बना रहे होंगे कुछ स्टूडेंट्स बैठे हुए, बट दैट इज नॉट अ लॉजिकल कनेक्शन दैट यू आर मेकिंग। वो अपने आप बना रहे हो अपने दिमाग में। नेक्स्ट क्वेश्चन, द यूनियन कैबिनेट चेयर्ड बाय PM अप्रूव्ड द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी विच इज अलाइंड टू द 2030 एजेंडा ऑफ। अब भाई 2030 का एक ही एजेंडा है, नंबर वन। अगेन लॉजिकल क्वेश्चन, फिर भी सोचोगे कि यार दूसरा भी हो सकता है। यस, उसमें आ जाती है फिर नॉलेज, ठीक है ना। इट्स अ मिक्स ऑफ अगेन लॉजिक एंड नॉलेज। द क्वेश्चन रिक्वायर्स लॉजिक प्लस नॉलेज। इफ यू आर नॉट वेल वर्स्ड विद द आइडिया ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट, यू माइट फाइंड दिस डिफिकल्ट, दिस क्वेश्चन इज डिफिकल्ट। बट अगर लॉजिक लगाओगे तो कहीं ना कहीं अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। 26th क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज करेक्ट इन रिलेशन विद यूनिसेफ डेटा ऑन चाइल्ड एजुकेशन ड्यूरिंग पैंडमिक। ये वाला क्वेश्चन डिफिकल्ट था, कंफ्यूजिंग था, बहुत लोग गलत भी करके आए, क्योंकि इसमें कुछ सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड मिल नहीं रहा, ठीक है ना। अब आपने यूनिसेफ डेटा अगर नहीं पढ़ा है तो आप कंफ्यूज हो जाओगे थोड़ा सा, दैट्स व्हाई कैटेगराइज दिस एज अ डिफिकल्ट क्वेश्चन। इट सेज 5 to 6 hours ऑफ ऑनलाइन एजुकेशन इज लेस देन 5 to 6 hours ऑफ स्कूलिंग एजुकेशन। अब वी वॉन्ट टू अप्लाई दिस लॉजिक एंड से टू अवरसेल्व्स कि हाँ यार ऑनलाइन एजुकेशन 5 से 6 घंटे की कम होगी, लेस इफेक्टिव होगी, बट क्या यूनिसेफ डेटा ने बोला है नहीं बोला है वो क्लियर नहीं है। ड्यूरिंग द पैंडेमिक इंडियन एजुकेशन सिस्टम लार्जली सर्व्ड अर्बन स्टूडेंट्स। होना तो चाहिए क्योंकि रूरल में एक्सेस नहीं है, बट क्या यूनिसेफ ने बोला है नहीं बोला है। एट द सेम टाइम जियो के आने से रूरल एरिया में भी रीच तो हुई है, सो वी डोंट नो द डेटा। सोशल सर्विस ऑर्गेनाइजेशन हेल्प इन केटरिंग स्टूडेंट्स ड्यूरिंग द COVID-19 पैंडेमिक। ये तो लॉजिकल है, ये तो बोला ही होगा, देर इज नो कॉन्ट्रोडिक्शन और नो कॉन्ट्रोवर्सी है, गलत नहीं होना चाहिए। ऑल आर करेक्ट, इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग था, नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस था। एलिमिनेट करके भी थर्ड ऑप्शन बस ले पाते कि हाँ ये तो सर्टेनली करेक्ट है, फर्स्ट और सेकंड में फर्स्ट आते। डिफिकल्ट क्वेश्चन, ये एक और लॉजिकल क्वेश्चन। कितने लॉजिकल क्वेश्चन डाले हैं और फिर भी लोगों को डिफिकल्ट लगा पेपर। एज पर यूनिसेफ वाई रूरल स्टूडेंट्स वर नॉट एबल टू एक्सेस डिजिटल एजुकेशन। भाई डिजिटल एजुकेशन वर्ड यूज किया था और यहाँ पे डिजिटल डिवाइड दिया हुआ है, तो लॉजिक बन रहा है कि नहीं बन रहा है। लैक ऑफ ट्रस्ट ऑन ऑनलाइन क्लासेस कैसे हो सकता है। इनएबिलिटी ऑफ टीचर्स टू टीच ऑनलाइन। लैक ऑफ गवर्नमेंट पुश टुवर्ड्स डिजिटल एजुकेशन। नॉर्मल सी बात है, ऐसी चीजें तो नहीं बोली होंगी। द फर्स्ट थिंग इज डिजिटल एजुकेशन, तो डिजिटल डिवाइड तो है इंडिया में, इट इज ईजिली, वी कैन ईजिली सी इट एवरीवेयर अराउंड अस, दैट इज द आंसर। डिजिटल डिवाइस इज द डिवाइड इज द ऑब्वियस चॉइस। लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगेन लेट्स नॉट गो थ्रू द इंस्ट्रक्शंस, डायरेक्टली पढ़ते हैं हम क्वेश्चन को। विच ऑफ द फॉलोइंग स्कीम हैज बीन फॉर्मुलेटेड विद द विजन ऑफ एक्सटेंडिंग द कवरेज ऑफ इरिगेशन एंड इंप्रूविंग वाटर यूज एफिशिएंसी। एक्रोनिम्स दिए हुए थे, एब्रीविएशंस दिए हुए थे। लास्ट लर्निंग, जितनी भी स्कीम्स हैं उनके एब्रीविएशंस रटे होने चाहिए। एक या दो क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, वेदर इट इज RBI, वेदर इट इज NABARD। NABARD में तो स्पेसिफिकली दे फॉलो दिस ट्रेंड, एक या दो क्वेश्चन डालते ही डालते हैं। When they started with this trend, 5-6 questions आए थे इसे। Now they've reduced it, but it's still there. तो आपको abbreviations याद होनी चाहिए। Abbreviations याद नहीं होगी, you cannot crack this question. वो ही एक तरीका है, ये आपको एक और learning मैंने आपको दे दी है यहाँ पे। और यही मैंने यहाँ पे नीचे analysis में लिखा हुआ है। This is a new learning, remembering the abbreviations of all major government schemes. It's a simple factual question that demands your knowledge. There is no other way of answering such a question. और कोई तरीका ही नहीं है। I hope it makes sense. तो ये था हमारा पूरा NABARD का 2021 phase 2 ESI and ARD analysis. इस तरह से पूरा analysis 2021 and 2020, at least 2 साल का करेंगे।
धीरे धीरे, जिससे कि बाय द टाइम यू गो एंड राइट द एग्जामिनेशन एटलीस्ट यू आर बेटर प्रिपेयर्ड देन यू वुड बी अदरवाइज. और ये एनालिसिस यू हैव टू ट्राई एंड डू दिस ऑन योर ओन एज वेल, ठीक है ना, अपने आप भी करने की कोशिश करनी है, प्लीज़ डू दैट. इफ यू हैव एनी क्वेरीज, इफ यू वॉन्ट टू रीच आउट टू मी, इफ यू वॉन्ट टॉक विद मी, इफ यू वॉन्ट डिस्कस एनीथिंग विद मी, एक तो कॉमेंट्स में डाल सकते हो, मैंने फ़ोन नंबर भी नीचे डाला है काउंसलर्स की, जो वेर यू कैन बुक योर काउंसलिंग सेशन वो भी डाला हुआ है. If you want to enroll for RBSAB or NABARD courses, you can book a counseling session. Link उसका description में डाला हुआ है. Comment में डाल के if you want to talk with me, you can do that as well. ठीक है ना? Anything else that you want to say, anything that you want me to cover, please let me know. I will try and cover that as well as soon as possible. I'll see you very, very soon, guys. Till then, all the best. Take care. Bye-bye.